हेलो फ्रेंड्स, मैं तुषार और बर्ड्स वर्ल्ड में अभी सभी लोगों का स्वागत है। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो है कि बजिस के न्यूबॉर्न बेबी के देखभाल के ऊपर आप उसके क्या कैसे लें। तो चलिए पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि मेरे बजिस के बेबी को, फिर शुरू करते वीडियो। चलिए देखते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरा यही पेयर ने अंदर से बच्चा बेबी निकाली है। तो मैं आज आपको वही टॉपिक के ऊपर बात करूँगा कि बेबी के कैसे देखभाल किया जाए। तो पहले चले बेबी के देख लेते हैं। एक मिनट। बेबी नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि मादी उसके ऊपर बैठी है। तो चलिए मैं ट्राई करती हूँ आपको दिखाने के लिए। सॉरी फ्रेंड्स, बजिस के भी का आप नहीं दिखा सकते क्योंकि मादी उसके ऊपर बैठी हुई है और मैं नहीं चाहूँगा कि इसको मैं तंग करूँ, इसलिए छोड़ दे। जो फर्स्ट पॉइंट है वो है कि आप बजिस के बेबी होने के बाद कभी भी उसको खाना कम मत दीजिएगा। अगर वो खाना कम दीजिएगा तो बेबी मर जाएगा, तो नेचुरल सी बात है खाना कम होने पर। और अगर ज़्यादा कम खाना देते हो तो क्या होता है, मादी के भरोसे निकल जाते, क्योंकि वो समझते हैं कि इधर खाना नहीं है तो मैं क्या खाऊंगा और मेरे बच्चे क्या खाएंगे, इसलिए वो अपने बच्चे को मार देते हैं या उसमें अंडे फोड़ देते हैं। ऐसा होता है, इसलिए खाना कम मत दीजिएगा, खाना दीजिएगा ज़्यादा करके। ऑल टाइम कटोरी भर के रखना खाना में। तो सेकेंड जो है, बर्ड्स के बेबी होने के बाद उसको बॉयल्ड राइस, मैंने जो दिखाया था आपको, बॉयल्ड राइस दीजिए बराबर से, क्योंकि बॉयल्ड राइस सॉफ्ट फूड में होता है। तो बहुत टाइम होता है कि वो ज़्यादा दाना खाने के लिए बेबी मर जाता है, क्योंकि इसका दाना बहुत बड़ा होता है, उसका साइज़ बहुत छोटा होता है। तो उसको सॉफ्ट फूड दीजिए, जैसे कि ग्रीन पत्ते दीजिए उसको, ग्रीन फूड, या उसको बॉयल्ड राइस दीजिए। तो ये बराबर दीजिए क्योंकि वो सॉफ्ट फूड है। और बजिस के बेबी जब 12-13 दिन का हो जाएगा तो उसका मटकी एक बार साफ़ कर दीजिएगा, क्योंकि उसमें बहुत गंदगी होती है, तो वो साफ़ कर दीजिएगा। और हर दिन मतलब हर दिन आप जब दाना पानी करना है तो आप मस्ट इसको दाना पानी चेंज करें और पानी के बर्तन को साफ़ रखें, क्योंकि अब उसको हाइजीन रखना बहुत ही ज़रूरत है, क्योंकि इससे बैक्टीरिया और इन्फेक्शन हो सकते हैं और बेबी मर सकती है। तो पानी के कटोरी को आप बराबर से साफ़ रखें। और जब मादी एग लाई करता है तो उसके बाद जब अंडा फोड़ के बच्चा होती है तो मादी के शरीर में बहुत विटामिन्स, कैल्शियम और मिनरल्स की कमी हो जाती है। तो उसका भी ख्याल रखिएगा। मादी को मतलब मादी को नहीं, पेयर को मल्टीविटामिन, कैल्शियम और सभी मेडिसिन इसको बराबर से दीजिए, क्योंकि वो बहुत कमज़ोर हो जाती है, इसलिए उसको मेडिसिन बराबर से दीजिए। और है कि केज को साफ़ रखना। मैंने तो फ़िलहाल अभी तक नहीं किया है, मैं आज करूँगा। तो मैं आपको बता दे रही कि आज आप लोग भी जब बच्चा हो जाए तो केज को साफ़ रखें, क्योंकि केज अगर ना साफ़ रखे तो उससे कीड़े पड़ेंगे केज में। तो केज में कीड़े पड़ेंगे तो बच्चे को इन्फेक्शन हो जाएगा, वो उसका खून चूस लेगा, इसलिए उसका मटकी और केज साफ़ रखें, ठीक है। और उसमें केज में कैल्शियम ब्लॉक,
समुद्री झाग, कटल फिश बोन वो भी दीजिएगा, उससे कैल्शियम का कमी उसका पूर्ण हो जाएगा। तो बस इतना ही आज का है वीडियो का टॉपिक। और अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करना, दोस्तों से शेयर करना। और फ्रेंड्स एक बात, मुझको मेरी कमेंट में मतलब मुझको मेरी हर वीडियो पे कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि आप किसी चीज़ पर कमेंट करेंगे, अगर आपको कौन सी टॉपिक पे वीडियो पसंद है तो मैं उस पर ही वीडियो बनाऊंगा। आप कमेंट नहीं करोगे तो मुझे कोई टॉपिक नहीं मिल रहा है, इसलिए आप कमेंट बराबर कीजिए। जो भी वीडियो आपको पसंद है, आप किस चीज़ पर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट कर दीजिएगा, और प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। और अगर वीडियो पसंद भी ना आए तो डिसलाइक करना और शेयर करना। और ऐसी और वीडियो आप देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही साथ बेल वाले आइकॉन को भी प्रेस कर देना। मेरी हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो जय हिंद।